बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। गाइस तो आज है ईद का सुबह सुबह गाइस, और मतलब बहुत सारे लोग जो है ना वो कुछ ना कुछ बना रहे होते हैं। तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि आज हमने ईद पर स्पेशल क्या बनाया। गाइस ये जो है ना यार, ये हमारे है ना ईद पर ना स्पेशल बनता ही है। तो सबसे पहले ना मैंने यहाँ पे चिकन ले लिया था। चिकन के ना मैंने काली मिर्ची और नमक निकाल के इसको अच्छी तरीके से ढक दिया था। बराबर में जो ना मैंने आलू और अंडे को भी ना अच्छी तरीके से बॉयल करने के लिए रख दिया। तकरीबन आधा घंटे के लिए ये बॉयल होना स्टार्ट हो चुके थे। फिर फटाफट से आपने इसके छिलके उतारने स्टार्ट कर देने। छिलके आपने जल्दी उतारने ताकि ना ये जो है ना आलू पानी छोड़ देते हैं, तो इसलिए गाइस तो यहाँ पे जो ना मैंने क्या करके छिलके उतारना स्टार्ट कर दिया। इसको अच्छी तरीके से मैंने ना गार्निश करना स्टार्ट कर, ताकि जो है ना हमारे आलू जो है ना अच्छी तरीके से गार्निश हो जाए गाइस। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरे आलू जो है ना तकरीबन होना स्टार्ट हो चुके थे। मैंने इसको अच्छी तरीके से बॉयल करके निकाल के ना अब इसको मैंने अच्छी तरीके से ना गाइस गार्निश कर लिए थे। अब इसके बाद बारी आती है मसाले डालने की। तो मैंने यहाँ पे कुटी हुई लाल मिर्चें, कुटा हुआ धनिया ऐड कर दिया था गाइस। तकरीबन 2-2 चम्मच मैंने भर के इसके अंदर डाल दिए थे। इसके बाद जो है ना गाइस मैंने यहाँ पे चाट मसाला भी ऐड कर दिया, और यहाँ पे जीरा पाउडर भी ऐड कर दिया तकरीबन 2 चम्मच। और इसके बाद जो है ना पूरा 1 चम्मच भर के ना मैंने नमक ऐड कर दिया था। नमक ऐड करने के बाद गाइस यहाँ पे मैंने काली मिर्चें पूरी 1 चम्मच भर के ऐड कर दी थी। और इसके बाद जो ना मैंने यहाँ पे जो मैक्रोनी मसाला होता है ना वो भी मैंने इसके अंदर डाला। मैक्रोनी मसाला ऐड करने के बाद गाइस इसको मैंने साइड पे रख दिया था। साइड पे रखने के बाद यहाँ पे जो ना मैंने चिकन को भी ना बॉईल कर दिया था। चिकन को बॉईल करने के बाद ना इसके मैंने अच्छी तरीके से ना रेशे करना स्टार्ट कर दिए थे गाइस। तो रेशे करने के बाद ना वो भी मैंने इसके ऊपर आराम से ऐड कर दिया। आराम से ऐड करने के बाद ना गाइस ये देख सकते हैं इस तरीके से ना मैं ना इसका ना कुछ हाथों से मसल रही हूँ। हाथों से मसलना आसान होता है गाइस, अगर हम लोग चम्मच से करते हैं ना तो बहुत ज़्यादा मेहनत लग जाती है। हाथों से ही होगा कि हर आलू के अंदर ना अच्छी तरीके से मसाला चला जाएगा गाइस। तो तकरीबन 5 से 6 मिनट ना सब होने के बाद ना इसके बाद ना अब आप लोगों ने क्या करना है कि थोड़ी देर इसको रेस्ट करने दे देना। और इसके बाद जो ना आपने इसको ना हाथों की मदद से थोड़ा पतला करके ना इसके अंदर आपने भर के चीज़ ऐड कर देनी है। चीज़ जो है ना गाइस मैंने पहले से निकाल के रख ली थी। ये चीज़ जो है ना हम लोग पहले मंगा के रख लेते हैं। ये रमज़ान में हम ना मतलब बनाते नहीं थे गाइस, तो ये ईद पर हमारी ये रेसिपी बनती है गाइस। ये चिकन के चीज़ कबाब है गाइस, जो कि ना हमारे घर में ना सब लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद है। तो इस तरीके से मैंने इसको गोल गोल इस तरीके से शेप में कर दिया था। इसके बाद जो मैं इसको अंडे में ना अच्छी तरीके से मैंने डिप करना स्टार्ट कर दिया था। अंडे में डिप करने के बाद ना गाइस मैंने ना यहाँ पे ना इसके बाद जो ना यहाँ पे मैंने ब्रेड क्रम्स ले लिए थे। ब्रेड क्रम्स के बाद डिप करने के बाद ना गाइस मैंने अच्छी तरीके से ऑयल के अंदर इसके अंदर डालना स्टार्ट कर दिया था। एक एक करके ना मैंने सारे इसी तरीके से बना के और सबको इसी तरीके से मैंने करना स्टार्ट कर दिया था गाइस। जब ये गाइस ये खाने में भी ना बहुत ज़्यादा मज़े के होते हैं। ईद पर ना ये लोग करते हैं कि बिरयानी बना लेते, कोरमा बना लेते। बस गाइस मैं ये कहना चाहते हैं ना गाइस, वो लोग ना ये बिरयानी कोरमा बना रहे होते हैं, बट मैं उनसे ये कहना चाहती हूँ कि जो लोग अफ्तारी से मतलब रोज़े से उठ रहे होते हैं ना, तो अगले दिन जो होता है ना गाइस उन लोगों के पेट खराब होते हैं। मतलब ये जो चीज़ें हैं ना ये आराम से सुकून से खा सकते हैं। और ये सिंपल सी चीज़ है। अगर आप लोगों के रमज़ान ख़त्म हो चुके हैं और आप लोग सोचे कि जल्दी से फटाफट ईद पर हम ये बना लेते बट गाइस ये जो है ना बहुत लाइट सा भी है, और ये लोग आप आराम से भी खा सकते हैं गाइस। और ये हमारे बड़े मज़ेदार से ना कबाब बन के रेडी हो चुके हैं। तकरीबन मैंने यहाँ पे आपको सिर्फ 1 घंटे के अंदर कबाब बना के रेडी करके दिखा दिए थे गाइस। ज़्यादा मेहनत नहीं करी थी गाइस। और ये देखिए हमारे मज़ेदार से बन के रेडी हो गए। अंदर मैंने इसके अंदर चीज़ भर के डाल दी ताकि बच्चे जो है ना आराम से शौक से खा सकें। अब मैं आपको इसको ना मतलब आराम से ना छुरी से काट के दिखाती हूँ। ये देखिए गाइस ये कितने मज़ेदार से बन के रेडी हो गए। तो आप लोग भी अपने घर पर ज़रूर ट्राई करें, खाओ पियो मज़े करो। वीडियो अच्छी लग रहा है।